In today's EVS class, this is your EVS book and page number 16 and 17. Birds name. बेटा birds मतलब चिड़िया, आप सभी जानते हैं. birds बेटा आप सभी जानते हैं. birds मतलब चिड़िया. तो चिड़िया में क्या क्या होते हैं देखें अपन. पैरट, ईगल, क्रो, स्पैरो, हुमिंग बर्ड्स, मैना, वल्चर, पिजन, डक, पेंगुइन, किंगफिशर, आउल एंड पिकॉक. ये सारी चिड़ियाएँ हैं. इनको हम बर्ड्स भी कहते हैं और इनके अलग अलग नाम हैं. जैसे पैरट आप जानते हैं, पैरट मतलब तोता, ईगल मतलब चील, क्रो मतलब कौवा, स्पैरो मतलब जो एक ब्राउन सी चिड़िया जो हमारे घर पे आती जाती रहती है वो. हुमिंग बर्ड बेटा ये ऐसी बर्ड होती है, ये एक टाइम में बहुत देर तक एक ही जगह पर उड़ सकती है. मैना, वल्चर मतलब गिद्ध, पिजन आप सभी जानते हैं, पिजन कबूतर, वेरी गुड. डक मतलब बतख जो पानी में मिलती है. पेंगुइन ये ऐसी बर्ड है बेटा जो उड़ती नहीं है, फिर भी ये बर्ड्स में ही काउंट होती है. किंगफिशर, आउल मतलब उल्लू, और पिकॉक जो हमारा नेशनल बर्ड भी है, जिसे हम हिंदी में मोर कहते हैं. सबको पता है ना बेटा, वेरी गुड. अब आपको क्या करना है, आपको इनके नेम याद करने हैं. जैसे पैरट, ईगल, क्रो, स्पैरो, वल्चर, मैना, हुमिंग बर्ड. ये इतने सारे दे रखे हैं, इनमें से किसी में भी कोई से भी 5 आपको लर्न करने हैं. ओके, थैंक यू.